ओम नमस्कार। आज हम बात करेंगे खांसी के कारण, इससे बचाव तथा खांसी की घरेलू दवाओं के बारे में। अगर आप भी अपने तथा अपने परिवार के स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हैं तो हमारे चैनल हमारी हेल्थ से जुड़े रहें। वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आप भी खांसी से उपचार की घरेलू दवाओं के बारे में जान सकें। खांसी होने के बहुत से कारण हैं। सर्दियों के मौसम में खांसी होने का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। इन्फेक्शन खांसी होने का मुख्य कारण है। पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आने से भी खांसी हो सकती है। हमारे चारों तरफ प्रदूषण भी खांसी होने का एक मुख्य कारण बनता जा रहा है। कमज़ोर रोग प्रतिरोधी क्षमता यानी वीक इम्यून सिस्टम वाला व्यक्ति इससे ज़्यादा प्रभावित होता है। खान पान की गलत आदतों के कारण भी खांसी हो सकती है, जैसे आइसक्रीम, चिकनाई युक्त भोजन वगैरह खाने से खांसी होने का खतरा बना रहता है। अब बात करते हैं उन सावधानियों के बारे में जिन्हें अपनाकर हम खांसी से बच सकते हैं। सबसे पहले अपने सिर व पैरों को ढककर रखें तथा नंगे पैर फर्श पर ना घूमें। कभी ठंडा पानी ना पिएं, हमेशा गुनगुना पानी पिएं। चिकनाई युक्त भोजन ना करें। काजू, पिस्ता, बादाम, मूंगफली आदि का इस्तेमाल भी ना करें। मांस का सेवन बिल्कुल ना करें। बाहर जाते समय पोल्यूशन मास्क का इस्तेमाल करें। अगर खांसी हो भी जाए तो तुरंत ठंडी चीज़ें खाना या पीना बंद कर दें। हो सके तो दिन में 2 बार 1-1 चम्मच च्यवनप्राश का सेवन करें। विटामिन सी युक्त फल खाएं। दिन में 2 बार गर्म पानी में थोड़ा नमक मिलाकर गरारे करें। गर्म सूप आदि का सेवन करें। अनार के रस को हल्का गर्म करके पीने से खांसी में बड़ा लाभ मिलता है। 1 कप पानी में 5 लौंग डालकर अच्छी तरह से उबालें। इस पानी को गर्म गर्म चाय के जैसे सेवन करें, आपको काफ़ी राहत मिलेगी। 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी को उबाल लें तथा गुनगुना होने पर इसका सेवन करें। इससे खांसी में आराम मिलेगा व इन्फेक्शन से बचाव होगा। हल्दी वाला दूध हो सके तो रोजाना इस्तेमाल करें। इससे अनेक रोगों से हमारा बचाव होता है। अब बात करते हैं 2 ऐसी घरेलू दवाओं के बारे में जो खांसी की रामबाण औषधि है। पहली दवा के लिए अदरक को कूटकर 1 चम्मच अदरक का रस निकाल लें। 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर लें। अब 2 चम्मच शहद को हल्का सा गर्म करके अदरक का रस व काली मिर्च इसमें अच्छी तरह से मिला लें। इस मिश्रण का 1-1 चम्मच सुबह शाम आप यदि लेते हैं तो आपको खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। बात करें दूसरी दवा की तो 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर व 2 चम्मच शहद को अच्छी तरह से मिलाकर रख लें। सुबह खाली पेट 1 चम्मच दवा खाएं। इसे लेने के बाद 1 घंटे तक ना ही पानी पिए ना ही कुछ खाएं। खांसी आपको जल्दी ही अलविदा कह देगी। अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करें। हमारी दी हुई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। समय समय पर स्वास्थ्य संबंधी जानकारियों को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। कामना करते हैं कि ईश्वर आपको एक स्वस्थ जीवन प्रदान करे। धन्यवाद।